تكوين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوة قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين صدق الله العظيم قال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ولنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم محترم زعيم ملة عزيز سامعين الكرام ابھی بارواں پارہ سورہ یوسف کے دوسرے رکوع کی جن آیات کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا ان کا ترجمہ ہے فلما ذهبوا به جب وہ سے مراد حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی جن کی تعداد تقریباً 10 تھی جب وہ انہیں یعنی حضرت یوسف کو لے گئے سیر و تفریح کے بہانے سے اور انہوں نے اتفاق کر لیا اس بات پر کہ وہ ان کو ایک تاریک کنویں میں ڈال دیں گے ایک گہرے تاریک کنویں میں ڈالیں گے ان یجعلوہ فی غیابۃ الجب واوحینا الیہ ہم نے ان کی طرف یعنی یوسف کی طرف وحی کی لتنبئنہم بأمرہم ھذا کہ تم ضرور ان کو یعنی اپنے بھائیوں کو ان کی اس معاملے کی خبر دو گے وہم لا یشعرون اور اس وقت انہیں کوئی شعور بھی نہیں ہوگا یعنی وہ تم کو نہیں پہچانتے ہوں گے اور تمہارے حالات سے واقف نہیں ہوں گے وجاؤ اباہم عشاء یبکون اور وہ یعنی وہ بھائی اپنے والد کے پاس عشاء کے وقت رات کے ابتدا کے رات جب رات کی ابتدا ہوتی ہے رات کے ابتدائی حصے میں آئے یبکون روتے ہوئے قالو انہوں نے کہا یا ابانا اے ہمارے ابا جان انا ذهبنا نستبق ہم دوڑنے میں لگ گئے اور ہم یوسف کو ہمارے مال و متاع کے پاس چھوڑ گئے حفاظت کے لیے فاکلہ ذئب تو ایک بھیڑیے نے ان کو کھا لیا اما انت بمؤمن لنا ولو کنا صادقین اور آپ ہماری بات پر یقین نہیں کریں گے آپ تصدیق نہیں کریں گے ہماری اگرچہ کہ ہم سچے ہوں وجاؤ علی قمیصہ بدم کذب اور یوسف علیہ السلام کی قمیص پر وہ جھوٹا خون لگا کر لائے وجاؤ وہ لائے علی قمیص ان کی قمیص پر بدم کذب جھوٹا خون تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا قال انہوں نے فرمایا انہوں سے براد ضمیر حضرت یعقوب علیہ السلام کی طرف یعقوب علیہ السلام نے فرمایا بس صبرت لکم انفسکم امرا بلکہ تمہارے نفسوں نے تمہارے لیے یہ معاملہ اچھا کر دکھایا حقیقت میں بھیڑیا اوڑیا نہیں کھایا بلکہ یہ تم نے اپنے طرف سے بات بنا لی ہے فصبر جمیل تو اب صبر جمیل ہے یعنی ایک لفظ محذوف ہے اب میرا معاملہ تو صبر جمیل ہے میں اب صبر جمیل ہی کو اختیار کرتا ہوں صبر جمیل کی تعریف انشاءاللہ تعالی تفسیر میں آئے گی واللہ المستعان علی ما تصفون اور جو باتیں تم بناتے ہو جو بیان کرتے ہو اس پر اللہ ہی سے مدد طلب کی جا سکتی ہے میں اللہ ہی سے مدد طلب کروں گا وجاء سیارۃ ایک قافلہ آیا
यानी जब ये लोग कुएं में डाल दिए, एक काफिला आया, फ़ारसलु वारिदहुम, तो उन काफिले वालों ने अपने पानी लाने वाले को भेजा, फादला दलवा, तो उसने अपने डोल को छोड़ा बौली के अंदर, तो खाला या बुशरा, तो बोल, क्योंकि तफसीर, क्योंकि कुरान करीम एक जामे किताब है जिसमें सारे इशारे होते हैं, एक लफ्ज़ खुला अगर बयान किया जाता तो कुरान 30 पारों में नहीं, 30 लाइब्रेरियों में नाकाफ़ी हो जाती, यानी मतलब यकीनन और डोल में तो तफासिर में सारी बातें आएंगी, और डोल में आए तो खाला या बुशरा, तो उन्होंने कहा कि वाह क्या ही खुशखबरी है, कुरान करीम का जो अंदाज़ है, इसका हकीकी तर्जुमा यानी दूसरी ज़बान में इतनी ताकत नहीं कि उस हकीकी तफसीर बयान कर सके, किसी ने वाह कहा, यानी या बुशरा आमतौर पर खुशखबरी को खिताब करके नहीं कहा जा सकता, लेकिन गैर मामूली खुशखबरी, गैर मामूली खुशी की वजह से, फ़र्त मसरत की वजह से लफ्ज़ या कहकर खुशखबरी को या कहकर, उर्दू माहरे में मुख्तलिफ अंदाज होता, अरे कितनी खुशी की बात है, अब अरे डिक्शनरी में तो नहीं रहता लेकिन खुशी का एक अंदाज़ होता है, तो या का भी जो एक अंदाज़ है, वाह क्या कितनी खुशी की बात है, गैर मामूली खुशी का इजहार करते हुए ये लफ्ज़ उस डोल के निकलने वाले से निकल गया। हादा गुलाम, ये तो बच्चा है, यानी एक खूबसूरत बच्चा है, वल्लाहु अलीमुन आमलून, और अल्लाह खूब जानता है जो कुछ कर रहे थे ये लोग, कर रहे थे यूसुफ अलैहिस्सलाम के जो भाई, सब कुछ यानी हर एक के बारे में खूब जानता है। व शरऊहु, उन्होंने बेचा यूसुफ को, उनको इन यूसुफ को, बिस अलैहिस्सलाम बिसमनी बख्सिन, खोटे सिक्के। अब रहा है कि अगर एक तो यह कि सिक्के अगर खोटे भी है तो बस कहा जाता है, या मामूली सिक्के जो खोटे दामों के यानी बराबर है उसको भी कहा जाता है, यानी कम कीमत, मामूली कीमत पर, यह बताने के लिए भी बख्स कहा गया। उन्होंने मामूली सी यानी कीमत पर उनको बेच दिया यूसुफ अलैहिस्सलाम को, उसी की यानी तशरीह कुरान में आ रही है, मामूली कितने दराहिम मादूदा, गिनती के दराहिम, यानी जो हाथों पर गिने जा सकते हैं, गिनती के दराहिम में बेच दिया, दीनार में नहीं, दराहिम में बेच दिया। व कानू फीह मिन अज़्ज़ाहिदीन, और वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई, मिन फीही यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में, मिन अज़्ज़ाहिदीन बेरगबती रखने वाले थे, कोई उनको इसमें रगबत नहीं थी। मोहतरम हाजरीन, जैसा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का तस्करा चल रहा है, और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जो कसरत से मोहब्बत किया करते थे, चाहते थे, ये आसान नहीं था कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से यूसुफ अलैहिस्सलाम को जुदा कर लिया जाए किसी भी तरह। वो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के भाइयों ने अपने वालिद को आमादा कर लिया, राज़ी कर लिया, राज़ी, अब उसके बाद यहाँ से उसका तस्करा होता है, राज़ी कर लिया। जब सुबह हुई, याकूब अलैहिस्सलाम राज़ी हो गए यानी अपने बेटों के इसरार पर भेजने के लिए, कि मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि आपने सुबह अपने बेटे को तैयार करा, तैयार किया, हिलाया धुलाया, और यानी अच्छे कपड़े पहनाए, इत्र लगाया, और उसके साथ साथ तफसीर कबीर, साहिब तफसीर कबीर, साहिब रूहुल बयान, कई तफासिर में आपको मिलेगा, एक तावीज़ भी गले में डाल दी, एक तावीज़ भी उनके गले में डाल दी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के। तो पता चला कि अंबिया का तरीक़ा है कि बच्चों के गलों में तावीज़ डालना, ये गैर शरई तरीक़ा नहीं है, तावीज़ डाला करते थे। और तावीज़ क्या है, इंशाल्लाह ताला आगे आएंगे तफसीर में, आगे आएगा। एक तावीज़ भी गले में डाल दी। अब उसके बाद ये किनान, इससे पहले आप सुन चुके हैं, जो करीब करीब यानी बैतुल मुक़द्दस के करीब ये मुकाम है, ये किनान में याकूब अलैहिस्सलाम और आपके सारे फ़र्ज़ंद उस मुकाम रहा करते थे। अब याकूब अलैहिस्सलाम की जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मोहब्बत थी, उस कसीर मोहब्बत के, बड़ी मोहब्बत की दलील ये भी थी कि आप वहीं से भी वदा कर सकते थे, लेकिन तरीक़ा ये है कि जिससे ज़्यादा मोहब्बत होती है, एक तरीक़ा ये कि आप उनको दरवाजे तक वदा करते हैं, और ज़्यादा मोहब्बत है तो ऑटो तक जाते आप, पूरे यानी मतलब सवारी होने तक, और ज़्यादा मोहब्बत है स्टेशन तक जाते, ज़्यादा मोहब्बत है तो एयरपोर्ट तक जाते, नहीं तो यहाँ से अलविदा। ये तरीक़ा है, जितनी ज़्यादा मोहब्बत होती है उसके यानी अलामतें हुआ करती हैं। तो उमूमन तरीक़ा ये है कि जो ज़्यादा अगर किसी को यानी चाहता था, तो किनान के आखिरी में यानी मतलब जहाँ किनान ख़त्म होता है शहर, एक दरख्त था, उस दरख्त का नाम ही रख दिए थे लोगों ने, वदा का दरख्त, कोई अगर किसी को अदा करना चाहता तो वहाँ तक आता, किसी को रिसीव करना चाहता इस्तकबाल करने के लिए, कि किसी इज्जत शान के लिए, अदमत शान के लिए आप क्या करते हैं, आप सीधा एयरपोर्ट जाके लाते, एक तो ये कि यहीं से आप इंतजार करते, तो अगर किसी को लेना है तो वहीं उस दरख्त तक जाते, छोड़ना भी तो उस दरख्त तक जाते। तो आप अपनी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अदा करने के लिए अपने घर से निकल कर उस दरख्त तक गए। अब जाने के बाद जिस वक्त वो जुदा हो रहे थे,
उन सबको वसीयत किया कि देखो यूसुफ का ख्याल रखना। मालूम था यह क्यों गैर मामूली अहतमाम क्यों हो रहा है कि मालूम है कि भाइयों के दिलों में मेरे बेटे के बारे में बहुत हसद है। तो यानी अपनी जो सारे वो भी उनके ही बच्चे हैं लेकिन उन बच्चों को नहीं, मेरे इस बच्चे के बारे में बहुत हसद है, इसलिए ताकि आपने वसीयत फरमाई। और खुसूसन सबसे बड़े बेटे जिनका नाम यहूदा था उनको ख़ास तौर पर ताकीद फरमाई कि देखो कि मेरे बेटे यूसुफ का खास ख्याल रखना। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम जो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को जो मोहब्बत थी तसल्ली देने के लिए उन्हीं के सामने बेटों ने बड़ी मोहब्बत से पुरतपाक अंदाज से अपने गले पे ले लिया। और जब तक हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम देखते रहे उस वक्त तक हर भाई अपने गले पे लेता, उसको चूमता, नहीं एक भाई दूसरे को देता, दूसरा भाई तीसरे को देता। तो यहाँ तक तो जब तक के याकूब अलैहिस्सलाम नज़रों से ओझल ना हो गए, यानी ये काम यानी ये मोहब्बत का इजहार होता रहा। जो ही आप नज़रों से ओझल हो गए, क्योंकि एक मसाफत के बाद इंसान यानी नज़रों से ओझल हो जाता है, जब नज़रों से ओझल हो गए, अब जो भाई जिसके गले पे हज़रत याकूब यूसुफ अलैहिस्सलाम थे उन्हें नीचे पटका और एक मारा, यूसुफ रोना शुरू किए, दूसरे भाई की मदद तलब की, दूसरे भाई ने भी यही हरकत के मारा, तीसरे भाई चौथे भाई सारे भाइयों ने जो जितनी मोहब्बत का इजहार कर रहे थे उसके बरखिलाफ हर भाई मारने लगा। यहाँ तक के एक रिवायत में यहाँ तक आता है एक भाई तो गले पर सवार होकर छुरी चलाने के लिए तैयार हो गया। यहूदा ने कहा कि ऐसा नहीं करना, तुम्हें नहीं मतलब है कि जो हमने माहिदा किया था इन्हें कत्ल नहीं करेंगे, उसके खिलाफ कर रहे हैं। तो एक बात विवाद में आता है कि नौ भाई पूरे के पूरे यहूदा के खिलाफ हो गए। वो बड़ा भाई जो जिसके बारे में वसीयत की थी वो सब के सब खिलाफ हो गए। अब यहाँ तक के चलो अब ख़त्म करना है तो यूसुफ को भी ख़त्म कर दो, यहूदा भी ख़त्म कर दो। अब यहूदा ने देखा कि अब ये नौ भाई इससे तो मैं लड़ नहीं सकता, तो बोला कि तुमको एक अहद हम एक अहद किए थे याद है, वह क्या अहद कि बहरहाल मकसद ये है कि यूसुफ को याकूब अलैहिस्सलाम से जुदा करना है, वाली से जुदा करना है, कि हम जो अहद किया था कि इनको ख़त्म मत करो, बोली में डाल दो, ऐसे यानी किसी कुएं में डाल दो, मकसद हल हो जाएगा, किसी गहरे कुएं में डाल दो वो कर लेंगे। तो जब कहीं जाकर अकल ठिकाने पर आई यहूदिया की यानी इस बात पर फिर मुत्तफिक हो गए जो पहले माहिदा कर चुके थे, और सब कुछ सब तय कर लिए कि इनको जो किनान के करीब एक कुआं था बताया जाए तकरीबन 10 किलोमीटर पर वाक़ था, उस कुएं में डालने पर वो सब के सब मुत्तफिक हो गए, राजी हो गए। फिर यही नहीं बल्कि मुख्तलिफ मौके पर इनको ताना देते थे भाई, जब मारते थे यूँ ही नहीं ताकि इनकी तकलीफ़ में और इजाफा हो, और कहते तेरे 11 सितारे कहाँ गए, बोला उनसे मदद तलब कर, और तेरे 11 सितारे चाँद सूरज कहाँ हैं, उसको पुकार ताकि मदद करे। जब बोली में डालते उनकी जब कमीज़ उतार ली गई तो उस वक्त भी उन्होंने ताना दिया कि तेरे 11 सितारे, इनसे पहले गुजर चुका है कि आपने काब देखा था कि यानी 11 सितारे मुझे सजदा कर रहे हैं, चांद और सूरज मेरे सजदा कर रहे हैं। तो ये यानी उनकी कैफियत थी, लेकिन यहूदा ने इतना किया कि अपने बाप की यानी वालिद की वसीयत का लिहाज के कत्ल होने से बचा लिया, और आखिरकार सब के सब मुत्तफिक होकर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बौली में डालने के लिए तैयार हो जाते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते फलम्मा दहबू बिही, जब वो ले गए उनको, व अजमाऊ उन्होंने इत्तेफाक कर लिया, अंगे जलूहू कि उनको डाल देंगे, फी गयाबतिल जुब, जुब के माने गहरा कुआं, गयाबा के माने यानी मतलब तारीख, गयाबा इसलिए है लफ्ज़ गायब आपने सुना, यानी छुप जाना, मतलब कि जब जिसके अंदर अगर इंसान को डाल दिया जाए तो दिखाई नहीं दे, तारीख यानी मतलब कि छुप जाए, इतने गहरे कुएं में वो उन्होंने उनको डालने का पूरा अज़्म कर लिया, और डालने से पहले यूँ नहीं डाला। फिर बात में आता है कि कमीज़ उतार ली गई, तो आपने फरमाया रोने लगे कि कम से कम मेरी कमीज़ को तो रहने देना ही नहीं, बल्कि फिर वही ताना देने लगे कि तुम अपने 11 सितारों को बोलो कि तुम्हारी मदद करेंगे। तो आखिर में कमीज़ उतार कर उनके कमर से रस्सी बांध दी गई, रस्सी बांधने के बाद डोल के जरिए उनको छोड़ा गया, रस्सी के जरिए से छोड़ा गया। रिवायत में आता है कि जब यानी वो रस्सी निसफ हिस्सा तय कर चुकी थी, निसफ हिस्सा तय कर चुकी थी, एक भाई ने उस रस्सी को काट दिया। तो अंदाज़ा लगाइए कि एक नहीं, एक तो कि उसमें डालना ही खुद एक बहुत बड़ा जुल्म था, और दूसरा है कि उस रस्सी को काट दिया गया उसे। तो अब अल्लाह ताला हज़रत जिब्रील सलाम को हुक्म देता है कि मेरा प्यारा यूसुफ बौली में गिर रहा है, फ़ौरन तुम उसकी मदद के लिए जाओ और उसको संभालो। रिवायत में आता है कि उस बौली के अंदर एक चट्टान भी थी, कि जो ही यानी मतलब यूसुफ अलैहिस्सलाम पानी के करीब आ रहे थे, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उनको चट्टान के सहारे पर चट्टान पर बिठा दिया। अब तकरीबन तमाम तफासिर में हमें ये रिवायत मिलती है कि आप चट्टान पर बैठ गए, बल्कि साहिब
امام بخاری علیہ رحمہ کے شارحین ایک تو علامہ عینی علیہ رحمہ اور علامہ ابن حجر عسقلانی ایک روایت لکھتے ہیں, بہت کم کتابوں میں آپ کو دیکھنے میں آئے گی کہ وہ یہ اس روایت کو انہوں نے نقل کیا ہے. ایک مرتبہ سرور کائنہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا, اے جبرائیل بتاؤ تم نے اپنی پوری قوت کو کب صرف کر دیا, پوری قوت جتنی قوت ہے طاقت کو صرف کر دیا. فرمایا چار موقع پر میں نے اپنی پوری قوت کو طاقت کو صرف کر دیا. کس کی قوت؟ ایک تو فرشتے کی قوت کا اندازہ نہیں لگا سکتے, یہ بھی سید الملائکہ فرشتوں کی سرداری قوت. ایک تو اس موقع پر کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا تب مثال کے طور پر منجنیق میں رکھ کر یعنی گوپن میں رکھ کر جب پھینکا جاتا ہے تو آگ میں جانے کے لیے کتنے سیکنڈوں کی دیر لگتی ہے؟ معمولی جب ایک پتھر آپ پھینکتے ہیں تو جانے کے لیے کتنے سیکنڈوں, تو ابھی منجنیق میں رکھ کر پھینکا جا رہا تھا, اللہ نے فرمایا اے جبرائیل جاؤ میرے خلیل کے آگ میں جانے سے پہلے پہلے نارے نمرود کو پر مار کر گلے گلزار میں تبدیل کر دو. تو میں اتنی تیزی سے سجدہ سے آیا کہ آگ میں گرنے سے پہلے پہلے میں نے نارے نمرود کو گلے گلزار میں تبدیل کر دیا. اور دوسری مرتبہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کے حلقوم پر چھری چل رہی تھی, اب مثال کے طور پر آپ کسی چیز کو کاٹنے کے لیے چھری رکھ کر کتنا یعنی وقت لگتا ہے کٹنے کے لیے, کہ جب وہ چھری کٹنے کے لیے تیار تھی جب چھری کٹنے کے لیے تیار تھی تو اس وقت کہا کہ دیکھو میرے پیارے اسماعیل کے حلقوم پر چھری چلنے والی ہے, چھری چلنے سے پہلے پہلے جنت سے ایک دمبا لے کر ان کی جگہ رکھ دو. اندازہ لگائیے کہ کتنی طاقت ہوگی ان کی جبرائیل علیہ السلام کی کہ اتنے وقت کے اندر جنت میں بھی جاتے ہیں سدرا سے, وہاں سے دمبا لے کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بجائے یعنی ان کی فدیہ میں رکھ دیتے ہیں. یہ دوسری مرتبہ میری قوت کو صرف کرنا پڑا. اور تیسری مرتبہ جب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے ان کو بولی میں ڈالا, نصف حصہ جب یعنی مطلب ڈول کا طے ہو چکا تھا تو بھائیوں نے رسی کاٹ دی. اب اندازہ لگائیے کہ آدھا بولی میں کوئی چیز آدھی بولی تک چلے گئی, اب آدھی بولی پہنچنے میں کتنی دیر رکھتی؟ تو میں سدرا سے اپنی پوری طاقت خرچ کر کے پانی میں پہنچنے سے پہلے پہلے ان کی یعنی جنت کا ایک تخت لے جا کر بچھا دیا تاکہ بیٹھ جائے. تو جنت کا تخت کا بھی ذکر آیا ہے, چٹان تو ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مزید ان کی عظمت شان کے لیے چٹان کے اوپر ہی تخت رکھا گیا, یعنی یعنی ان دونوں روایتوں کو ملا لیا جائے تو چٹان کا بھی ثبوت تو کئی تفاصیر میں چٹان ہی کا ذکر آیا ہے. مزید یہ کہ اگر چٹان بھی ہو چٹان کے اندر ان کے لیے تخت جنت کا بچھا دیا گیا. اور چوتھی مرتبہ یا رسول اللہ اس وقت میری قوت و طاقت کو صرف کرنا پڑا جب کہ احد یوم احد جنگ احد کے وقت جب آپ کا دندان مبارک شہید ہو گیا, آپ کے دندان مبارک سے جب خون بہنے لگا تو اللہ نے فرمایا اے جبرائیل میرے حبیب کا خون زمین پر گرنے والا ہے, گرنے سے پہلے پہلے تم جاؤ اسے زمین پر گرنے سے پہلے پہلے اس کو لے لو, کہیں ایسا نہ ہو کہ زمین جل کر راکھ نہ ہو جائے اور کبھی سبزی نہ اگنے لگے. تو میرے حبیب یا رسول اللہ آپ کے خون کے زمین پر گرنے سے پہلے پہلے, کیونکہ یوں تو یقیناً مختلف مواقع پر پچھنے وغیرہ لگانے کے موقع پر تو گرا ہی ہوگا, لیکن وہ گرنا الگ ہے, یہ ظلم کا خون ہے اس لیے زمین برداشت نہیں کرتی. وہ خون یا خون خون میں بہت بڑا فرق ہے, وہ عام خون کا گرنا الگ ہے, یہ ظلم کے نتیجے میں اللہ کے حبیب پر خون کا گرنا الگ ہے, اس خون کا کی کیفیت ہی الگ ہے. اس لیے یا رسول اللہ آپ کے اس قطرے خون کے زمین پر گرنے سے پہلے پہلے میں سدرا سے آیا اس کو اٹھا لیا, کہیں ایسا نہ ہو کہ زمین تباہ نہ ہو جائے پھر کبھی سبزی نہ ہو. جبکہ آپ اس عالم کے لیے رحمت العالمین بنا کر بھیجے ہیں, اللہ تعالیٰ کا مقصود ہے کہ یعنی مطلب کہ رحمت ہی رحمت ہو, اس لیے یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا مجھے اس موقع پر بھی اپنی پوری قوت کو خرچ کرنا پڑا. تو اندازہ لگائیے یہ موقع تھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آ رہے ہیں, تو پتہ چلا یہ بھی پتہ چلا کہ اس سے وسیلے کا ثبوت ملتا ہے, اللہ چاہے تو وہیں سے کن فرما کر یعنی مسئلے کو یعنی مطلب حل فرماتا. تو پتہ چلا کہ اللہ نعوذ باللہ مجبور نہیں ہے, لیکن یہ عالم کیا ہے؟ عالم اسباب ہے. تو وسیلہ اللہ کی قدرت کے خلاف نہیں, وسیلہ اللہ کی قدرت کے خلاف نہیں, ورنہ بغیر جبرائیل کی مدد فرما سکتا تھا اللہ تعالیٰ. تو ایک اللہ کا قانون ہے کہ اللہ کی قدرت, قدرت یہ ہے کہ بغیر جبرائیل کے بھی اللہ مدد فرما دے, لیکن قانون یہ ہے کہ اس عالم میں جو مدد ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کے ذریعے سے مقربین کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ مدد فرماتا ہے. تو روایت میں آتا ہے اب اس کے بعد کہ نبی کا ہر کام حکمت سے خالی نہیں, تو اس وقت جس وقت حضرت یعقوب علیہ السلام نے وعدا کیا تھا کیا کیا تھا؟ ایک تعویذ ڈالی تھی, تعویذ یوں ہی نہیں تھی, تعویذ کیا تھی؟ وہ تعویذ در حقیقت جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو اس وقت
आपके जिस्म से आपकी भी खमीज निकाल ली गई थी। नमरूद ने हुक्म दिया था कि आपकी खमीज को निकाल लिया जाए, तो जब आपकी खमीज निकाली गई, जब आप आग में डाले गए, तो अल्लाह ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए एक खमीज को जन्नत की भेजा, तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जन्नत की एक रेशमी खमीज़ को पहनाया। वो खमीज़ बतौर तबरुक के हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को मिली, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को मिली, और आज हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम उसी खमीज़ को तावीज़ बनाकर आपके गले में डाल दिया। और ये गले में डालना, बड़े बड़े मुफस्सिरीन हज़रत इमाम राज़ी ने तफ़सीर कबीर में, हज़रत इस्माइल हक़ी अलैहि रहमा तफ़सीर उल बयान में लिखते हैं, आप बोलेंगे कि कोई हो सकता है इनकार करे, हो सकता है शरीयतों में था, ये शरीयत में नहीं, मिश्कातुन नसावी की रिवायत है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने दुआ है जो यानी पनाह तावुस की दुआ है, पनाह मांगने की। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु अपने बच्चों को जब तक बड़े ना हो जाते तावीज़ डालते, जब बड़े हो जाते तो दुआ याद दिलाते थे। इसलिए बड़ों को चाहिए कि तावीज़ डालने के बजाय दुआएँ ज़्यादा पढ़े। बच्चे कहेंगे ज़्यादा तो पढ़ने पढ़ाने का अगर याद भी हो तो अहतमाम नहीं करते, उनको तावीज़ डाले। तावीज़ बड़ों को भी जायज़ है, इसमें शक नहीं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा बड़े पढ़ने की कोशिश करें, यानी दुआ का अहतमाम करें, सुबह शाम तावुज़ की दुआएँ पढ़े। लेकिन हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर की आदत थी कि यानी मुश्कातुन नसावी की रिवायत में है कि जब बच्चों के गले में तावीज़ डालते थे, तो पता चला कि जो लोग कहते हैं तावीज़ वगैरह नाजायज़ हराम है, कौन से वो जिसमें नामुनासिब शिरकिया सिफली इस जैसे जो पता ही नहीं है, गैर गलत कलिमात जिसका कोई मफहूम ही नहीं है, ऐसे कलिमात की तावीज़ नाजायज़ है। लेकिन जिस ताल्लुक जिस तावीज़ का ताल्लुक यानी बिल्कुल यानी मतलब ये कि यानी कुरान अहदीस से जिसका ताल्लुक है, ऐसे कलिमात से है कि जिन यानी जिन कलिमात के जरिए से के ज़रिए से जो वसीला बनाया जा सकता है, वैसे तावीज़ डालना इस्लाम में बिल्कुल यानी मशरू है, जैसा कि ये रिवायत सारी रिवायत ये बात साबित है। तो चुनाचे इससे ये भी पता चला, अब जब कमीज़ पहनाई गई तो रिवायत में आता है कि कुआँ जो गयाबत जुब है, जुब खुद मानिए गहरे कुएँ कहते हैं, गयाबा के मानिए खुद तारीकी के हैं, तो ये तारीख कुआँ उस जो खमीज़ हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जिस मुबारक से मस हो गई थी, उसकी बरकत से सारा कुआँ रोशन हो गया, सारा कुआँ अनवार इलाही इनका एक आफ्ताब बन गया। तब यहाँ गौर कीजिए कि जो खमीज़ हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जिस से मस हो गई, तो उसकी बरकत यह हो गई, कुआँ रोशन हो गया, और जो जिनको अल्लाह ने सारे अनवार, जन्नत भी एक नूर है ना, अल्लाह ने जिनको सारे अनवार का नूर बनाया, जो नूर अनवार है, जिनके बारे में अल्लाह ने फरमाया खज्जाकुन अल्लाह नूरुम किताब मुबीन, अगर वो तहज्जुद के मौके पर हज़रत हुजरे आयशा उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा में तशरीफ़ ले आए, और आपकी सुई खो जाए, और आपके चेहरे की रोशनी से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की रूह अगर सुई मिल जाए, तो क्या तअज्जुब की बात है। जब खमीज़ से चेहरा रोशन हो सकता है, तो अल्लाह के हबीब के चेहरे मुनव्वर से अगर यानी घर रोशन हो जाए और सुई मिल जाए, तो इसमें किसी किस्म की ताज्जुब करने की ज़रूरत नहीं है। क़सायदुल कुबरा में इमाम जलालुद्दीन सिद्दीकी अलैहिर्रहमान ने इस रिवायत को लिखा है। और उसके बाद अब अंदाज़ा लगाइए, एक कुआँ कौन सा था, वो कुआँ ऐसा था कि जिसको इस्तेमाल नहीं किया जाता था, क्योंकि इस्तेमाल किया जाने वाले कुएँ में तो डालने का सवाल ही नहीं था उनका, क्योंकि मालूम था कि अगर इस्तेमाल किया जाने वाला कुआँ है, तो यकीनन पानी देने वाले भी करीब किनान ही के रहेंगे, जब किनान के रहेंगे तो यकीनन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को फिर वापस भेज देंगे याकूब अलैहिस्सलाम के पास, मकसद हासिल नहीं होगा। इसलिए ऐसे कुएँ में डाला जो इस्तेमाल में नहीं आता था। अगर इनका मकसद अगर कोई इत्तेफाक ना आ जाए तो यहाँ का तो नहीं आएगा, किनार वालों को तो मालूम है, क्योंकि आपके अपने शहर के अतराफ अकनाफ की सारी चीज़ें मालूम रही, लेकिन जब बाहर से दूर से आता है तो आदमी को पता नहीं रहता, दूर से आएगा तो लेके चले जाएगा। मकसद क्या है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को याकूब अलैहिस्सलाम से जुदा कर दिया जाए, मकसद हासिल हो जाएगा, करीब वाला तो नहीं आएगा। तो कुआँ ऐसा था, रिवायत में आता है पानी तो खारा था, यूसुफ अलैहिस्सलाम की बरकत से पानी मीठा हो गया, यूसुफ अलैहिस्सलाम की बरकत से पानी मीठा हो गया। तो अल्लाह वालों की बरकत से जो मुर्दा ज़मीन में जान आ जाती है, आपने देखा अभी ये सब ऐसी बातें, ऐसी बात ही नहीं, कुरान में दलाइल मिलते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम किन की तलाश में जा रहे हैं, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम या खज़ीर अलैहिस्सलाम, आगे बढ़ गए मंजिल मखसूस से, आगे बढ़ गए यानी खज़र अलैहिस्सलाम यानी जिस मुकाम थे उससे भी आगे बढ़ गए। जब याद आया पूछा खाना कहाँ है, बोले कि वही वहाँ मछली जो आप तोशेदान में जो मछली थी जिंदा हुई किस्म चले गई समुद्र में चले गई, ये निशानी थी कि खज़र अलैहिस्सलाम का मुकाम वहाँ है, वो मुकाम पर खज़र अलैहिस्सलाम है। किस मुकाम पर, कि जहाँ मछली इनकी जो पका के ले गए थे खाने के वास्ते तोशा, तो मछली जो पका के ले गए थे वो क्या हो गई, जिंदा होकर किस्म चले गई,
सर तो आपके यानी खादिम हज़रत ईशा को याद आया कि वहाँ पर मछली चले गई, तो अब ये निशानी थी कि खिजर वहाँ है, तो जिस मुकाम पर खिजर है तो मुर्दा मछली के अंदर भी जान पैदा हो जाए, ये अल्लाह वालों की शान है। तो यकीनन ये हो सकता है। अब रहा ये, एक बात याद रखिए कि ये हशरातुल अर्ज जानवर चरिंद परिंद को भी अल्लाह ने ये समझ दी है, ये शूर अता फरमाया, ये नबी है, इन्हें किसी किस्म की तकलीफ ना पहुँचाई जाए। यानी कई आप मरतबा सुने हैं कि जब सरकश ऊँट भी गिर यानी अल्लाह के हबीब के सामने सदे में गिर जाते तो साहब पूछते या रसूलल्लाह क्या ये ऊँट जानता है कि आप अल्लाह के रसूल हैं? फरमाया आलम की हर शय जानती है, मैं अल्लाह का रसूल हूँ सिवाय काफिर जिनो इंस के, अगर नहीं जानते हैं तो सरकश जिनो इंस के। तो दुनिया तो अब ये तो नबी का मुकाम है, बल्कि नबी के सच्चे आशिक औलिया की अजमतों को भी चरी पर ही जानते हैं। इसलिए तो हजरत सफीना ने फरमाया किस शेर से डरे नहीं, फरमाया जंगल में रास्ता भटक गए थे तो क्या फरमाया मैं अल्लाह के नबी का गुलाम हूं, तो शेर क्या बन गया? रहबर बन गया, शेर रहबर बन गया। ऐसे कई वाकयात आपको मिलेंगे कि अवलिया की अजमत को दरिंदे भी जानते हैं, कोई चरिंद परिंद उनको तकलीफ नहीं पहुंचा सकता। तो सारे के सारे हवाम कीड़े मकोड़े बिच्छू सब क्या हो गए? बिलों में चले गए। क्यों? अल्लाह के नबी आए हैं तकलीफ ना हो, ये तो तकलीफ नहीं देंगे, फिर अंदर क्यों चले गए मालूम है? इसलिए कि कम से कम डर तो होगा ना, हम निकलेंगे तो खौफ तो होगा ना। लेकिन बास की तबीयत में सरकशी होती है, अल्लाह ने फितरत में रखी है। कौन? सांप, सांप ने सुना निकल गया, सांप बिल से निकला। रिवायत में आता है जिब्रील सलाम ने ऐसी चीख मारी, तफासिर में यानी ये रिवायत मिलती है कि सांप बहरा हो गया। इससे पहले सांप बहरा नहीं होता था, सांप की उमूमन मशहूर यानी ये सिफत है कि सांप बहरे होते हैं, तो सांप उस वक्त से उनकी नस्ल में अल्लाह ने बहरेपन को रख दिया, आज तक भी सांप बहरे रहते हैं। क्यों? कि अल्लाह के नबी के खिलाफ सरकशी करने की कोशिश की। अब इसके बाद तकरीबन ये तीन दिन तक ये अरसा रहा बौली में कुएं में रहने का। अब एक काफिला जो मदियन से आ रहा था, जो मिस्र जा रहा था, मदियन से होते मिस्र जा रहा था, और ये रास्ता नहीं था काफिले का, ये काफिले का रास्ता नहीं था। लेकिन क्या हुआ कि वो जो काफिले का जो रास्ता नहीं था लेकिन भटक गए, वो भटक गए। जब भटक गए तो यकीनन वक्त ज़्यादा लगता है, ऐसे आलम इंसान की प्यास का भी की कैफियत बढ़ जाती है। उन्होंने अपने खादिम को, अपने साथी को वारिद के माने हैं जो आगे चल के पानी लाने वाला, उन्हें भेजा के जाए पानी लाए, वहाँ से जाकर पानी लाए। तो चुनाचे ये वाक़ आगे चल के आए तो मैं आ रहा है इंशाल्लाह ताला आगे तो वो पानी लेने के लिए आया। तो जब कहीं जाकर इन्हें आप उस कुएं से निकलते हैं तो इशाद होता है कि अब इस कुएं के अंदर अल्लाह ने अपने प्यारे की तसल्ली के लिए क्या किया? वाव हईना इलैही, हमने उनकी तरफ वही की। उम्र क्या थी? उम्र 12 साल, बाज रिवायतों में 17-18 साल भी आई है, लेकिन मशहूर मारूफ यानी जो अक्सर यानी जो रिवायत हमें मिलती 12 साल की उम्र थी, बचपन था। हमने उनकी तरफ वही की कि तुम उनको एक वक्त आएगा, किस लिए? तसल्ली देने के लिए, ताकि उनको परेशानी ना हो। कुएं के अंदर अंदर लगाई, एक बच्चे का गिर जाना तो ये कितनी तकलीफ का बास होगा। तो अब इसलिए तसल्ली देने के अल्लाह ने वही फरमाई कि तुम एक ऐसा वक्त आने वाला है, अल्लाह तुम्हें बड़े मुकाम का बड़ा मुकाम अता फरमा। चाह कहते हैं, चाह कहते हैं फारसी में बोली। अब तो चाह में है, एक ऐसा वक्त आने वाला है तुम्हें, तुम बड़े जाह पर होंगे, अल्लाह चाह से निकाल कर बड़े जाह पर पहुँचाएगा। तो चुनाचे तुम उनको बताओगे कि तुमने मेरे साथ एक काम किया था, लेकिन तुम उनको जानोगे, एक वक्त आएगा लेकिन वो तुमको नहीं जाएंगे। तुम इतने अजीम मरतबे पर होंगे कि उनके ख्वाब ख्याल में भी नहीं होगा कि यूसुफ है, इंशाल्लाह आगे चलकर आप पता चलेगा कि, लेकिन तुम उनको जानेंगे कि मेरे साथ ये हरकत की थी, कि हाजतमंद होंगे, तुम्हारे सामने आकर खड़े होंगे, अनाज के लिए आएंगे, अपने फ़ख्र फाखे की शिकायत करेंगे, तुम उनकी सारी उनकी बातों को जानेंगे, उनकी कैफियत को जानेंगे, उन्हें इशारा करेंगे, लेकिन वो नहीं जानेंगे कि तुम यूसुफ है, उनके तस्वूर में भी नहीं होगा कि यूसुफ है। तब इसलिए अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह ने पहले वही कर दी। तो पता चला अभी 12 साल की उम्र में है, गैब कई मता फरमा दिया, गैब कई मता। अलबत्ता मुफस्सिरीन का इख्तिलाफ है, ये वही कौन सी है, ये वही कौन सी है? तो वही आमतौर पर वही की भी दो किस्में कुरान करीम, एक वही नबूवत, वही इल्हाम। एक बतौर इल्हाम की भी उसे यानी लघवी एतबार से वही कहा जाता है। इस्तिलाह शरीयत में वही के माने वही जो होती है अंबिया को हुआ करती है, लेकिन लघवी एतबार से अल्लाह ताला औलिया पर भी यानी जो इल्हाम होता है उसको लफ्ज़ वही का इतलाक़ किया गया, यानी यह वही बमान इल्हाम की। तो बाज़ मुफस्सिरीन ने फरमाया कि ये नबूवत की वही थी,
बाज ने कहा कि नहीं, ये इल्हाम की वही थी। अब जिनको शुबा हुआ ये नबूवत की वही नहीं हो सकती, उन्होंने कहा कि आमतौर पर नबूवत 40 साल में मिलती है, अभी 12 साल में, ये ज़रूरी नहीं, बचपन में भी अल्लाह ताला किसी को खुशी से नबूवत दे सकता है, जैसे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम झूले ही में उनको अल्लाह ने नबूवत अता फरमा दी। तो लेकिन अक्सर तरजीह लोगों ने तरजीह दी है कि ये जो यानी वही थी, इल्हाम की वही थी, तसल्ली की वही थी और नबूवत की वही, जैसे खुद अल्लाह ताला आगे चल के आगे आने वाले रुकू में वलम्मा बलग अशुद्दहु, जब एक उम्र को पहुंच गए, जब जवानी को पहुंच गए, तो अल्लाह ने वस्तवा आतीना हुक्म इल्म, अल्लाह ने उनको हुक्म इल्म अता फरमाया। हुक्म से मुराद नबूवत और इल्म से मुराद इल्म यानी तावील यानी ख्वाब वगैरह अल्लाह ने अता फरमाया। इसलिए मुफस्सिरीन ने इसको तरजीह दी है कि ये वही जो थी तसल्ली की वही थी, इल्हाम की वही थी। लतुनब्बियन्नहुम, तो नब्बा युनब्बियु के माने इत्तला देना और आमतौर पर गैब की खबर देना, इसलिए नबी को नबी इसलिए कहा जाता है कि नबी वो है कि जो गैब की खबरें देने वाला। लोग बहस करते हैं कि नबी गैब की खबरें जानते हैं, नहीं जानते, नबी के माने ही में रख दिया गया, वही लफ्ज है लतुनब्बियन्नहुम, आप उनको बताएंगे ये तुम ये तुमने ये किया, वह हम लाइश, उन्हें इस बात का शोर भी नहीं होगा, उसका इशाद होता है वह जाऊ अबाहुम। अब ये कौन, ये कुर्ता क्यों निकाला था, एक मकसद से निकाला था, मकसद से निकाला था कि हम वालिद के पास जाकर क्या जवाब देंगे, किस मुंह से जाएंगे। तो उन्होंने एक प्लान बना लिया था, उस प्लान के तहत उन्होंने यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम को उस कुएं में डालने से पहले उनका कुर्ता निकाल लिया। अब कुर्ता निकालने के बाद अब जाकर कैसे कहेंगे, क्या बहाना करेंगे, जो यूसुफ याकूब अलैहिस्सलाम जो अंदेशा किया था, लेकिन उन्होंने अंदेशा नहीं किया था, एक ख्वाब था जिससे पहले बयान किया गया था कि भेड़िए उन पर हमला कर रहे हैं, वो ख्वाब की ताबीर थी, भेड़िए से मुराद ये दस भाइये थे जो इन पर हमला कर रहे हैं, तो ज़मीन ने उनको अपने अंदर ले लिया, यानी कुएं ने उनको छुपा लिया, कुएं ने उनको छुपा लिया। लेकिन अब इन्होंने क्या किया, क्योंकि तो ये कालियू जहन थे, उन्होंने इसी को एक अंदेशा जो उमन वहाँ था कि किनान के जंगल में भेड़िया ज़्यादा हुआ करते थे, उसी बात को याकूब अलैहिस्सलाम घर रोते रुलाते चीखते चिल्लाते आए हैं। यूसुफ हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम घर से निकले, पूछा कि क्या हो गया, अरे मेरे बेटो क्या हो गया, तो चीख चिल्लाने लगे, यूसुफ कहाँ हैं, कहने लगे हाय अफसोस कि हम यानी आपस में दौड़ने का मुकाबला कर रहे थे कि यूसुफ को एक भेड़िया आया और खा लिया, अल्लाह तआला का इरशाद है कि वह जाओ अबाहुम, वो आए अपने वालिद के पास, ईशान रात के वक्त, रात में क्यों गए, ताकि रात में नहीं ऐसा वक्त होता है कि बहुत सी चीज़ें मुबहम हुआ करती है, कि रोने की का भी असर जल्दी हुआ करता है, रात के वक्त गए रोते वक्त और चीखने चिल्लाने लगे, तो और कैसे गए, एक कमीज़ लेकर गए खून में, तो फरमाया कि मेरे बच्चे को भेड़िया खा लिया, और भेड़िया खा लिया, उसकी दलील क्या है, तो उन्होंने वो कमीज़ पेश की जिस पे एक झूठा खून लगा लिया। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है और जाओ अला कमीज़ ही, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज़ पर झूठा खून लगा कर रहा है। झूठा का मतलब ये कि यानी मतलब है कि किसी जानवर का खून, यानी मतलब ये कि गाय बकरी वगैरह का खून उन्होंने काट कर उसको लगा दिया। उसके बाद वजाओ वाला कमीज़ भी जमीन करी, तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम फरमाया कि नहीं, ये नहीं हो सकता, बल्कि ये तुमने घड़ लिया अपनी तरफ से, भेड़िया वड़िया नहीं खाया। कैसे, यानी याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दो तीन दलाइल है, एक दलील तो खुद हमारे लिए काफ़ी है, काफ़ी ये है कि जब आप ये फरमा चुके हो कज़ालिका इत्तबिका रब्बुका, अल्लाह तुम्हें मुंतखब फरमाएगा, अल्लाह ताला नबूवत अता फरमाएगा, यकीन से कह यानी जान सकते थे कि भेड़िया नहीं खा सकता जब तक कि वो मरतबे को ना पहुँच जाए, जब तक के इस मर्तबे को ना पहुंच जाए जिस ख्वाब की खुद ताबीर दे चुके थे, अल्लाह के नबी थे, अल्लाह ने आपको वो नहीं फिरासत अता फरमाई थी। और दूसरी दलील ये है, उस कमीज़ को लिया, अपने आँखों से लगाया और कहा कि मैंने आज तक इतना अकलमंद भेड़िया नहीं देखा, क्यों ऐसा मेरे बेटे को खा लिया कि कहीं मामूली सी कुर्ते पर खराश भी नहीं आई, ना नाखून का असर है ना दांतों का असर है, ये कैसा भेड़िया है आज तक देखने में नहीं आया कि कुर्ता महफूज रह गया बच्चों खा लिया, कुर्ता महफूज हो गया, 12 साल का बच्चा तो खिचमदा नहीं करेंगे ना, कैसे भी ऐसे कैसे खा सकता है भेड़िया बगैर नासर के। एक अंदा लगाइए, मुजरिम आज भी बेशुमार जराय होते हैं, कैसे पकड़े जाते हैं, तो कहीं ना कहीं मुजरिम बेवकूफ़ी कर देता है, पकड़ा जाता है, ये समझता कि नहीं पकड़े जाऊँगा, ये कानून है कि जितना बड़ा जुर्म होता है उतना जल्दी पकड़े जाता। और आमतौर अक्सर देखेंगे आप कत्ल के केस छुपते नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला के पास कत्ल बहुत नापसंदीदा है, ये कत्ल तो नहीं किए लेकिन कत्ल का जैसा काम किए बोली में डालते ना कत्ल के खाए मुकाम है, इसलिए आमतौर अक्सर देखने में आया कि छोटे छोटे फिर भी छुप जाते हैं, लेकिन यहाँ छुपेंगे वहाँ नहीं छुपेंगे, लेकिन कत्ल का केस आमतौर कितने छुपाने की कोशिश करो कहीं ना कहीं कोई ऐसा प्रूफ क्लू मिल जाता है, आठ नहीं तो कल, दो नहीं तो चार, चार महीने तो चार साल पकड़े जाता है,
क्योंकि अल्लाह ताला को कत्ल नापसंद है और कत्ल के कायम मुकाम जो भी जुर्म वो भी नापसंद है। इसलिए इनके अकलों पर पर्दा पड़ गया कि कम अज़ कम उन्होंने उस कमीज को झूठे तौर पर जब खून लगाना उन्होंने सोच लिया, झूठे तौर पर फाड़ा नहीं कि भेड़िया जब आएंगे तो खींचेंगे फटेंगे, फाड़ा नहीं और सीधी सादी खमीज में खून लगा दिया। यह बेवकूफ़ी नहीं, अकल पर पर्दे जब पड़ जाते हैं जुर्म के वक्त इंसान समझता है कि नहीं पढ़े जाऊँगा, तो याद रखो कि जुर्म छुपने वाला नहीं, कोई यहाँ छुप भी जाए तो खैर में यानी में बचने वाला नहीं, हश्र में बचने वाला नहीं। उसके बाद इसलिए बाद मुफस्सिरीन ने फरमाया अच्छे अंदाज से कि भेड़िया खा लिया, वो कैसा भेड़िया होगा कि जब मेरे बेटे यानी याकूब को यानी यूसुफ को खाया होगा या कुर्ता निकाल के खाया होगा, जब कुर्ता निकाल के खाया होगा फिर खून कैसे लगा। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि इस किस्म की उन्होंने यानी कम अखली से उसको खून लगाया लाया और दे दिया वजाऊ अला खमीसी बिदुन कदीम। अब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या किया, खाला बल सवलत कि ये बस ये तुम्हारी जी से लगा ही बात है, तुमने दिल से यानी मतलब यानी तुमने घड़ लिया है, यानी भेड़िया उड़िया नहीं खा सकता। और एक रिवायत में आता है कि अंदा लगाइए कि इन ये याद यकीन दिहानी के लिए वाकई भेड़िया क्या है, एक जंगल से भेड़ी को पकड़ के लिए है, एक जंगल से भेड़ी को पकड़ के लिए आए याकूब अलैहि सलाम पेश किया, नहीं नहीं भेड़िया ही कहा पूछो, तो याकूब अलैहि सलाम ने भेड़िया ही कहा देखो, तो याकूब अलैहि सलाम ने भेड़िया से पूछा कि क्या तूने मेरे यूसुफ को खाया, तो उसने कहा खुदा की कसम मैंने यूसुफ को देखा भी नहीं, मैं ये काम कैसे कर सकता हूँ, अल्लाह ने अंबिया पर मुझे हराम कर दिया, यानी अंबिया को जानवर नहीं खा सकता। भेड़िया भी जानता है, ये भेड़िया भी जानता है। तो ये यानी जैसा कि बहुत से मुफस्सिरीन ने इसको भी जिक्र फरमाया। अब उसके बाद बताया गया कि अब यहाँ पर एक अहम बात, कई यानी रोने के बारे में याद रखना, हर रोने वाला सच्चा होना ज़रूरी नहीं। लोग दुनिया में आम तौर पर रो के हक़ मनाने की कोशिश करते हैं। हज़रत शुरह एक काजी थे कि एक औरत बहुत रो रही है, तो हज़रत वहाँ पर एक बहुत बड़े आलिम से शाबी, अरे मज़लूम मालूम, अरे हर रोने पे एतबार मत करो, ये तो एक रोना है और दस रोने वाले थे, अल्लाह ने उनको झूठा करार दिया, ये तो एक रोने वाली है, ये एक रोने वाली है तो दस रोने वाली। अब समझ गए एक अहम मसला अकीदे का, क्या आज जो यजीदी यजीद की तायद करते हैं, देखो कि यजीद नहीं चाहता था इमाम हुसैन अज़ल कत्ल करना नहीं चाहता था, इसलिए जब आपकी खबर यानी आप शहादत की खबर पहुंची तो यजीद रोया, क्या कहते हैं यजीद रोया। अफसोस अफसोस यजीद के रोने पर इतना एतबार, यजीद के आंसुओं पर इतना एतबार कि यजीद सच्चा है, क्यों, अगर यानी वाकई कत्ल करता तो नहीं रोता था। तो जब हजरत एक हुकूमत के लिए सल्तनत के लिए जब हजरत इमाम हुसैन उनका कत्ल करवा सकता है तो क्या हुकूमत बचाने के लिए चंद आंसू नहीं बहा सकता। जब हुकूमत के लिए कत्ल यानी खानदान नबूवत को लुटता हुआ देख सकता है तो यकीनन हुकूमत के लिए चंद आंसू भी बहा सकता है। या तो एक यजीद के आंसू है, एक यजीद के आंसू किधर और दस याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों के आंसू किधर। जब दस लोगों के आंसू जब झूठे हो सकते हैं तो एक आंसू का क्या एतबार, ये बड़ी दलील है। अफसोस ये है इस आंसू की तो खतर है जो यजीद की ननी तायद करते हैं, यजीद के आंसू में खतर है, यजीद अफसोस किया गम किया फलां किया, अफसोस अल्लाह के हबीब के आंसू की खतर नहीं, वो आंसू कि अभी शहीद भी नहीं हुए, अभी शहीद भी नहीं हुए। हजरत उम्मुल फज़ल हुज़ूर नबी के करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाची, जैसे कि बहकी इमाम अहमद बिन हम्बल बहुत से कुतुब हदीस में ये रिवायत है मौजूद है, नवासे रसूल को सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गोद में रखा गया, आंसू बह रहे हैं, तो हजरत उम्मुल फज़ल ने पूछा या रसूलल्लाह ये रोना कैसा, फरमाया अभी अभी जिब्राइल ने खबर दी है मेरी उम्मत की एक जमात मेरे इस बेटे को कत्ल कर देगी और हजरत जिब्राइल ने वहां की मिट्टी भी सुंघाई इसलिए आंसू बह पड़े। अल्लाह के हबीब के आंसुओं की खदर नहीं है, अगर खदर है तो यजीदियों की हर एक की किस्मत, उन्हें वो आंसू पसंद हमें ये आंसू पसंद, हमें इन आंसुओं की खदर है। तो याद रखिए आंसू हर आंसू का एतबार नहीं। इसलिए यहां से एक मसला भी निकला, यकीनन गवाही तो इस्लाम में यानी मतलब है कि हुक्म है कि ली जाए, गवाही के साथ साथ काजी को चाहिए भी और भी जो उसके हकायक दकायक प्रूफ है उसका भी एतबार किया जाए, जैसा कि एतबार किया गया मतलब एक कमीज़ वगैरह के बारे में बताया गया, यानी मतलब है कि काजी को चाहिए गवाही के साथ भी तहकीक करें कि मामला कितना सही है, बाद खुले तौर पर झूठ होता है तो उसकी भी यानी उसका भी शरीयत में एतबार किया जा सकता है। मसलन
एक शख्स ने एक ज़माने में चंद दराहिम या चंद यानी दीनार एक को एक के पास अमानत रख दिया और बंद कर दिया, बताया नहीं उसमें दराहिम है, लेकिन इसमें खोज भी क्या है, हालांकि देखा सुबह हुआ इसमें दराहिम दरानीर है, इसमें दीनार है, इसमें दीनार है। उन्होंने क्या किया, दीनार को निकाला, अंदर दराहिम को रखते प्लाक कर दिया पूरे दीनार को निकाल के, तो हमको नहीं मालूम जैसा दिए वैसा। तो बोले कब दिए, मिसाल के तौर पर समझने के लिए उस वाक़ा तो ज़माने का है, 2000 में दिए, कब दिए 2000 में निकल दिए, तो खादी के पास पेश किए गए, देखा गया नहीं नहीं ये तो ऐसी है, तो सिक्का उनको भी एतराफ़ है, रखने वालों को ये तो 2000, लेकिन सिक्का कब का डाला हुआ है, 2005 का पकड़े गए, सिक्का जो रखा गया 2005 का है उसमें तारीख रहेगी। तो इसलिए बता ऐसी चीज़ें भी, यानी इन कुरान करीम के इस आयत करीमा के रोशनी में के बाद ऐसी चीज़ें भी हुआ करती है कि खुद ब खुद खुले तौर पर झूठ साबित हो जाता है कि झूठा है। तो इशाद होता है कि हज़रत याकूब ने फरमाया कि तुम्हारी घड़ी बात है ये बिल्कुल हो नहीं सकता। काल अब अनफुसुम अमरा, अब क्या करना चाहिए, फसब्र जमील, सब्र जमील के अलावा कुछ नहीं, मेरा मामला क्या है, सब्र करना है। जमील, जमील को कहते हैं ऐसे सब्र को कहते हैं जिसमें कोई शकवा ना हो, शिकायत ना हो, मखलूक को बोलते ना फिरे मेरे को ऐसा हो गया, मेरे को ऐसा हो गया, ये सब्र जमील के खिलाफ। ये बात बताई गई कि अगर शकवा है तो अल्लाह से कर सकते हैं, ये सब्र जमील के खिलाफ नहीं। आपने फरमाया मैं अपनी तकलीफ की शिकायत से अल्लाह से करूँगा, अश्कु बसी उजनी, लेकिन लोगों से करना ये सब्र के खिलाफ है। लोगों से हजरत एक शख्स बड़ी पट्टी बनी फिर रहा घूम रहा, हज़रत याकूब हज़रत राबिया बसरी ने पूछा या हज़रत हसन बसरी ने पूछा कई की पट्टी है, बोले दर्द सर हो रहा है, बोला ये तकलीफ़ की पट्टी को तो जाहिर कर रहा है, कभी दूसरी शुक्र की पट्टी नहीं माना क्या, इतने ज़माने से अल्लाह ताला तुझे सही सालिम रखा, कभी शुक्र का भी इजहार किया, पट्टी का मतलब पट्टी तो नहीं मानते लेकिन कभी उसकी शुक्र का इजहार भी किया नहीं। तो लेकिन जब तकलीफ़ आती है तो इंसान इसका इतना इजहार करता है, इसलिए हज़रत याकूब ने फरमाया तो अल्लाह के नबी है सब्र जमील के लिए आपको यानी और मतलब ये कि कोई यानी मेरे पास यानी मेरा कोई सामान नहीं, सबसे बड़ा आसासा मेरा सब्र जमील है, वल्लाहु मुस्तआन, अल्लाह ही से मदद तलब की जाती है। मामूली नहीं तकलीफ कि बेटे का जुदा हो जाना, इतने प्यारे बेटे का जुदा हो जाना जिसके अंदर नजाबत शराफत आगे चलकर नबूवत के आसार है, तो यकीनन जो तुम झूठ कह रहे हो इस पर अल्लाह ही से मदद तलब की जाती है। अब रहा ये कि जिनके बारे में आदत होती है कि हमेशा अंबिया किराम के बारे में यानी मोहब्बत के पहलू अजमत के पहलू के बजाय ऐसे पहलू को तलाश करने की कोशिश करते हैं कि जिसके अंदर उनके अपने ख्याल में अंबिया में नक्स नहीं होता, उनके अपने ख्याल में नक्स के पहलू को निकालने की कोशिश करते हैं। बड़े ये कहते हैं कि अंबिया किराम गायब है, अंबिया किराम को जानते हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को यानी मतलब बाजू कुएं में है किनान का कहीं खबर ही नहीं, और बड़े बड़े दावे करते हैं ये बात कुएं में है ना पता नहीं किनको, याकूब अलैहिस्सलाम को मुख्तलिफ ऐसी बातें कही जाती है। तफसीर कबीर वगैरह में बहुत जगह और भी बहुत अच्छी अच्छी इसकी मोहब्बत की बातें इशारा की गई, कि जिसका खुलासा ये है, सवाल ये है अगर मिसाल के तौर पर कोई बाप अपने बेटे को बहुत चाहता है, मुझे ये बताओ उसे कह दिया गया कि तुम्हारा बेटा जंगल में कत्ल कर दिया गया, बाकी कत्ल कर दिया प्रूफ हो गया तो बाप नहीं अपनी जगह बैठेगा, लेकिन यकीन से उसे मालूम है कि नहीं कत्ल किया गया तो ऐसे बैठ जाएगा, ये मोहब्बत की निशानी है, जंगल जाएगा नहीं जाएगा, तहरीर करेगा नहीं करेगा। अगर पूरी यकीन से कह रहे हैं कि तुम झूठ कह रहे हो, फिर मोहब्बत भी है क्यों नहीं गए। यहां सोचिए कि यकीन भी है कि यानी भेड़िए ने नहीं खाया तो पता चला कि मौजूद है, फिर क्यों नहीं गए। तो अल्लाह की मशीयत नहीं थी, अल्लाह का हुक्म नहीं था, सब्र करो ये अल्लाह तआला हुक्म था, इसलिए नहीं गए। किसी रिवाज में नहीं मिलता तफ्तीश करने के लिए आप जंगल नहीं गए, तफ्तीश करने के लिए किनान से बाहर नहीं निकले, क्यों कि अल्लाह की मर्जी ही थी कि इस मशक्कत और अल्लाह की मर्जी ही थी कि ये सब्र आजमा आला से गुजरे, सब्र तस्लीम रिदा के आला मुकाम पर फायल हो जाए। फिर यही नहीं, दूसरी तरफ देखिए आप यूसुफ अलैहिस्सलाम इस तकलीफ की मंजिलों से गुजर कर राहत के मंदिर में दाखिल होते हैं चंद सालों के लिए, पूरे पूरे नहीं चंद साल, कहाँ जब जुलेखा के महल में चले जाते हैं। इब्तदाई ज़माना कैसे था, ऐशो इशरत का था, नाजो मतलब ये कि यानी मतलब खाने पीने का नऊज़ बिल्लाह इशरत के वो मानी उर्दू में नहीं, मतलब खाने पीने किसी तकलीफ नहीं थी। फिर जब एक आजमाई शुरू होती है बात अलग है। ऐसे आलम में जब याकूब जिस तरह याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम को चाहते हैं, यूसुफ अलैहिस्सलाम भी अपने वालिद को चाहेंगे ना कैसे। फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम यकीन से जानते हैं कि मेरे वालिद नबी है, ये तो सारे बेटे ही जानते, लेकिन सारे बेटों को इतनी कदर नहीं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने वालिद की कदर है।
तो कभी कितने काफिले आते जाते हैं, कभी अपने वालिद को इत्तला भेजते, ये पैगाम भेजते, मेरे वालिद का गम से निढाल हो रहे होंगे, मेरे वालिद को यानी इत्तला दे दो, हालात तो ऐसे नहीं कि मैं आऊँ लेकिन मैं खुश हूँ, कोई ऐसी इत्तला। कितने साल, अरे कम से कम 40 साल, बाद विवाद 80 साल गुजर गए, 80 साल 40। क्यों? अल्लाह का मकसूद ये था कि इधर यूसुफ अलैहिस्सलाम सब्र तस्लीम रज़ा की मंजिल तय करे, इधर याकूब अलैहिस्सलाम सब्र तस्लीम रज़ा की मंजिल तय करे। ये है अंबिया का मुकाम, और बगैर इन मनाजिल के इंसान को कोई आला मुकाम अल्लाह का तकरब हासिल नहीं होता। इसलिए औलिया अल्लाह वगैरह क्यों यानी इन मनाजिल से गुजारे गए उस मुकाम को हासिल करने के लिए, अगर अल्लाह चाहे तो दे दे। इसलिए यानी हम कहते हैं अल्लाह ताला चाहता, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के हबीब की तरफ नज़र करते हुए बगैर किसी मशक्क़त के जन्नत का सरदार बना देता, लेकिन आगे चल के अहले ईमान का ईमान मुतज़ज़िल हो जाता, देखो नमाज से है जन्नत के सरदार बना दिए गए, इसकी सारी मंजिलों से गुजारा गया ताकि किसी को किसी के दिल में शुबा बनी आए उनकी अजमतों के बारे में, शक हमारा ईमान महफूज रहे, हमारे ईमान की हिफाजत के लिए सारे मंजिलों से गुजारा गया। शहादत की जो सख्त से सख्त तकालीफ है, जो यानी शहादत के जितने जितने मतलब तकालीफ के जो यानी मतलब कैफियत होते हैं, एक हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ज़ात में जमा कर दिया गया। वरना चाहता तो अल्लाह ताला बगैर इस अजीम शहादत के भी यानी ऐलान कर देता था कि देखो कि मैं अपने हबीब के नवासों को ऐसा मुकाम दिया, हबीब ऐलान फरमा देते कि मेरे नवासा का ये मुकाम है, लेकिन नहीं, बल्कि आजमाइश के कई मनाजिल से गुजारा गया। तो पता चला कि आजमाइश सब्र तस्लीम रज़ा ये मामूली नहीं है, कि अल्लाह ताला यही वो नफूस है जिनके बारे में, वही नहीं उनके नक्श कदम पर चलने वाले अवलिया को भी अहले ईमान को भी अल्लाह ताला बशारत देता है, वला नब्लुवन्नकुम हम तुम्हें ज़रूर आजमाएंगे, बिशय मिनल खौफी कुछ खौफ के जरिए से, मिनल जुई भूख के जरिए से, वला नब्लुक बिशय मिनल खौफी वल जुई वनक्स मिनल अमवाली माल की कमी के जरिए से, वला अनफुसी जानों की कमी के जरिए से, वह समरात मालों की कमी के जरिए से। अल्लाह बशारत का पैगाम देता है, वह बशीर साबिरीन ऐसे सब्र करने वालों को बशारत दे दो। सब्र करने वालों का मुकाम क्या है? हर एक का अमल तोल हिसाब किताब से है, नमाज पढ़ेंगे इतने नहीं किया, रोज़ा रखेंगे इतने नहीं किया, अल्लाह की राह में खर्च करेंगे इतने नहीं किया, ये करेंगे इतने नहीं किया, ये अमल करेंगे 10 नहीं किया, ये अमल करेंगे इतने दर्जात बढ़ेंगे 10 दर्जात बढ़ जाएंगे, यानी 10 गुनाह माफ़ हो जाएंगे, लेकिन सब्र करेंगे। अल्लाह का इशाद है इन नमल याफ़स साबिरून अजरहुम बगैर हिसाब, साबिरीन को उनका अजर बगैर हिसाब के अल्लाह ताला अता फरमाता है सब्र का हिसाब। इसलिए आज दुनिया में बेशुमार अहले मुसीबत है, आज सब परेशान हैं, उन परेशान ज़्यादा उन गमज़दा लोगों को यूसुफ अलैहि सलाम का किस्सा ज़रूर पढ़ना चाहिए, याकूब अलैहि सलाम का किस्सा ज़रूर पढ़ना चाहिए कि देखो ये सब्र किस लिए है, ये गुनाहों को गुनहगारों के गुनाहों को माफ़ करने के लिए और नेकुकारों के दर्जात को बढ़ाने के लिए अल्लाह ताला ये इन मंजिलों से गुजारता है, ये मामूली नहीं। इसलिए अल्लाह वाले मुसीबत को नेमत तसव्वुर करते हैं, दुनिया वाले शकवा करते हैं, और सबसे बड़ी नेमत क्या है अल्लाह वालों के पास? दौलत का आ जाना ये बड़ी नेमत नहीं है, ऐश इशरत का मिल जाना बड़ी नेमत नहीं है, कि यानी दुनिया की शान शौकत बड़ी नेमत नहीं है, अल्लाह वालों के पास बड़ी नेमत मुसीबतों की राहों से गुजरना बड़ी नेमत है, क्योंकि उनको जानते हैं कि कितनी बड़ी इसकी कदर है। इसलिए यूसुफ अलैहिस्सलाम याकूब अलैहिस्सलाम तफ्तीश नहीं की, जो कहते हैं ये हकायक से नावाकिफ़ है, ये जहालत है जो कहते हैं कि ये जानते, अरे भाई साफ कह रहे हैं कि मेरे बेटे को वो नहीं खा सकता, झूठ कह रहे हैं, और किसी रिवायत पर नहीं आता कि आप तफ्तीश करने के लिए निकले हैं। उसका इरशाद होता है कि अल्लाह ही से मदद तलब की जा सकती है, सब्र जमील ही मैं इख्तियार करूँगा। काल अभी इधर वजह सैयारत उन्हें काफिला आया, जब ये जिक्र किया गया काफिला आया, फारसल वारिद वारिद कहते हैं कि काफिले के आगे जो आगे चलकर काफिले वालों के लिए पानी तलाश करे, अरबी में वारिद के माने खुद पानी पर उतरने वाला, पानी को लाने वाला। अब उन्होंने फारसल वारिद अपने जिनका नाम था मालिक बिन दीबर या मालिक बिन दार दे आइन रे मालिक, बहरहाल शक नहीं इब्न के बाद जो उनके वालिद के नाम में बाद ने दीबर लिखा है बाद ने दार लिखा है, मालिक बिन दार नाम एक शख्स था, उसने गया और जाने के बाद फादा दलवा कुरान करीम की आयत है, पानी के लिए अपने डोल को उसमें छोड़ा, पानी के लिए अपने डोल को छोड़ा। अब उसके बाद इधर अल्लाह ने हजरत यूसुफ से हुक्म दिया कि डोल में बैठ जाओ, डोल को पकड़ लो, डोल को पकड़ लो। जो ही डोल को पकड़े तो जब ऊपर आए तो उन फर्त मसरस उस मालिक ने दीवन ने कहा कि या बुशरा कितनी खुशखबरी की बात है, सोचा भी नहीं जा सकता इस बंद कुएं के अंदर एक खूबसूरत गुलाम
हाजा गुलाम, यह तो बच्चा है। वल्लाहु अलीम मा यअमलून, अल्लाह ही जानता है जो कुछ कर रहे हैं। ये तो बच्चा समझ रहे हैं, इनको गुलाम के तौर पर समझ रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला जानता है कि आगे तक इनकी क्या शान होने वाली है। वजा सयारतुन फारसल वारिदहुम फादला दलवा खाल या बुशा हाजा गुलाम वासरु बिदा वल्लाहु अलीम मा यअमलून। तो पता चला ये पूरा एक मरबूत निज़ाम है अल्लाह ताला के कायनात में। इसी को फलसफी अहले दुनिया क्या कहते हैं, इत्तफाकी हादिसा है। लेकिन ये इत्तफाकी हादिसा नहीं, तो देखो अल्लाह ताला की शान ये है, यहाँ यूसुफ का डाला जाना और वहाँ उनका रास्ता भटक जाना और यहाँ आना पानी लेना, ये अल्लाह ताला एक चीज़ में हिकमत है। हम समझते हैं ऐसा हो गया कि सब्र करे ना, मालूम कि अल्लाह की क्या हिकमत है, कि क्या अल्लाह ताला के क्या राज है, क्या हिकमत है। तो अब उसके बाद अब ये जब उनको बच्चे को ले लिए, लेने के बाद अल्लाह तक इरशाद होता है कि वह शराह वजा सैर फासल वारिदलवा फादा दलवा खाल या बुशरा हादा गुलाम व आसर रूह बिदा व आसर रूह बिदा। तो उसके बाद वह मालिक के साथ जो साथी थे उन्होंने उनको छुपा लिया, किनको, हजरत यूसुफ अलैहि सलाम छुपा लिया बतौर पूंजी के माल के, यानी बतौर पूंजी के माल के का मतलब कि काफिले वालों पर जाहिर होने नहीं दिया, मतलब ये कि बहुत से लोगों को मख्फी रखा ताकि इसको आगे चलकर खूबसूरत गुलाम है, खूबसूरत बच्चा है, जाकर मिस्र में बेचकर ज्यादा से ज्यादा मनफियत कमाएंगे, इस आस में इस उम्मीद में उन्होंने छुपा के रख दिया बच्चा, छुपा लिया बच्चा और जाहिर नहीं होने दिया। वह असर रूह बिदा, उन्होंने उसको पूंजी के तौर पर छुपा लिया। अब इधर रिवायत में आता है रोजाना हजरत यहूदा तीन दिन तक, क्योंकि मोहब्बत थी, लेकिन एक भाइयों के नौ भाइयों का फोर्स ऐसा था कि उसी उन्होंने वो भी उसके साजिश का शिकार हो गए, लेकिन रोजाना आके वहाँ पर कोशिश करते कि ऊपर से गिरा दे खाना दे और देखते। लेकिन तीन दिन के बाद जब आए तो हजरत यूसुफ को ना पाए, जाकर फौरन भाइयों को कहा कि कहाँ चले गए, तो सब के सब भागे आए, भागे चले आए और देखे कि कुएं में नहीं है, तो आगे गए तो काफिला कहीं ज़्यादा दूर नहीं गया था, काफिला वालों को पकड़ा घेर लिया और 10 के 10 ताकतवर, बोले आगे नहीं जाना, क्यों, ये हमारा गुलाम है जो नऊज़ु बिल्लाह भगोड़ा है और तुम नहीं जा सकते। सब डर गए उनकी दहशत, एक नबी के बेटे हैं ताकतवर वह। तो उसके बाद अब उन्होंने कहीं ऐसा ना हो कि कहीं चोरी का इल्ज़ाम ना आ जाए, मामला किया कि ठीक है हम इसको तुम्हारी जो कीमत अदा कर देते हैं, जो कीमत अदा कर देते हैं, तो मालिक इस बिन दाबर दार इस बात पर राजी हो जाते हैं कि जो भी कीमत हो, कीमत ज़्यादा ऐसे मौके पर नहीं, मतलब है कि तलब कर सकते थे नहीं, अल्लाह ताला फरमाते हैं वह शराह उन्होंने बेचा, लफ्ज़ शरा अरबी में बेचने के लिए भी आता है, खरीदने के लिए, खरीदना मशहूर है, बेचने के लिए उन्होंने बेचा बिसमनी बक्स थोड़ी सी मामूली कीमत पर दराही मांगा गिनती के चंद दिरहम। क्यों, यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनमें उनको दिलचस्पी नहीं थी, ज़ाहिद दिलचस्पी नहीं होने वाला, जिस अब जोहद सुनते हैं ना जोहद बेरगबती और रगबत नहीं थी, क्यों, अल्लाह ताला इशारा फरमाता है कि इनके मुकाम को नहीं जानते, अगर जानते होते तो इनकी कीमत कोई अदा नहीं कर सकता, यूसुफ अलैहिस्सलाम की इनकी कीमत को कोई अदा नहीं कर सकता। तब क्यों, उनका मकसद पैसा कमाना नहीं था, किनका, याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों का मकसद ये था कि किसी सूरत में ये यूसुफ अलैहिस्सलाम याकूब अलैहिस्सलाम से दूर हो जाए। तो उन्होंने कहा कि ताकीद कर दी नऊज़ु बिल्लाह और बहुत सी बुराइयां बयान की, ये भगोड़ा गुलाम है फला फला, इसको यानी मतलब दूर ले जाके बेचना, कई कई उन्होंने ताकीद करके उनको यानी कितने में, रिवायत में आता है सिर्फ 20 दिरहम, दीनार भी नहीं, 20 दिरहम उस जमाने में बहुत मामूली, हर जमाने में मामूली कीमत समझी जाती है। बताया गया कि मादूद के माने गिना जाना, तो अरबों की आदत थी कि 40 या 40 के ऊपर होते तो वजन करते थे, 40 के नीचे होते तो वजन नहीं करते थे। तो हर भाई ने कितने दिरहम लिए, 2-2 दिरहम, ये समझिए कि आजकल के 2 रुपये, समझने के लिए 20 रुपयों की भी कीमत है, और 20 रुपये कितने लोगों में, 10 भाइयों में, तो हर भाई कितने कितने मिले, 2-2 रुपये यानी 2-2 दिरहम। तो इसलिए अल्लाह ताला फरमाता है कि इसमें उनको दिलचस्पी नहीं थी, दिलचस्पी अगर थी तो इस बात में थी कि किसी सूरत में यानी हजरत याकूब यूसुफ अलैहिस्सलाम याकूब से जुदा हो जाए, और वह यानी ये बदाहर ये समझ लें कि हम अपने मकसद में कामयाब हैं। अल्लाह जानता है, अल्लाह अलीम है, हम जो कुछ कर रहे हैं अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह जानता है कि यानी आगे चलकर क्या होने वाला है, सो अल्लाह जानता है। तो आखिर में यानी वो जब ले गए और जब उन्होंने ताकीद की कि देखो इसको जकड़ के ले जाना, भाग जाएंगा नऊज़ु बिल्लाह, तो आखिर में पैरों में बड़ियाँ डाल दी गई, हाथों में जंजीर डाल दी गई, कहीं भाग ना जाए। रिवायत में आता है कि जब रास्ते से जा रहे थे एक मुकाम पर जहाँ इनकी वालिदा की खबर उसी कनान के जंगल में थी, जब आती है तो इंतहाई एक आहजारी कैफियत में वालिदा की याद आकर के देखो मेरा हाल कैसा हो गया है,
रिवायत हैं उस ऊँट पे से खुद गिर जाते हैं ताकि वालिदा के कब्र पर लपेट कर रोए और अपनी यानी मतलब कि दिल की जो कैफियत को जाहिर करे। तो जब काफिले के जो लोग जिम्मेदार थे यूसुफ अलैहिस्सलाम पर नज़र रख रहे थे देखे कि मौजूद नहीं है तो उन्हें यकीन हो गया नऊज़ बिल्ला ये भगोड़े ही हैं नऊज़ बिल्ला। और आकर उस काफिले के एक शख्स ने आकर मानने लगा मालिक नहीं जो बल्कि और एक शख्स मानने लगा कि वाकई तेरे भाइयों ने जो कहा था भाई तो नहीं जो तेरे आका ने तो वो कहने लगे कि भगोड़ा गुलाम है फलां फलां है। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्यों जिक्र नहीं किया नहीं नहीं मैं भाई हूँ इसलिए जिक्र नहीं किया। रिवायत में आता है कि जब ये बौली में डाले हैं अगर मैं कुछ कहूँगा तो खतले के भी दर पे हो जाएंगे ये तो पूरे यानी काफिले को अपने नरगे में ले लिए मेरे खतले के दर पे खतली कर देंगे। और जहाँ तक हो सके इंसान अपनी जान को बचाना उसका फरीदा है तो इसलिए उन्होंने यानी उनकी बातों का रद्द नहीं किया। तो आखिर में यानी वो उनकी जब एक शख्स ने सख्ती से उनको मारा अल्लाह के बारे में दरियाफ्त के दो लफ्ज़ निकले तो ख़त्म हो रहा है इख्तिताम पे आ रहा हूँ तो अचानक एक सियाह अबर आ गया और ओले बरसने लगे तो सब काफिलों को यकीन हो गया कि हम सब के सब मर जाएंगे। तो सब काफिलों ने कहा कि हमसे कोई गुनाह हो गया है अब सबको चाहिए कि अल्लाह के बारे में इस्तग़फ़ार बताओ किससे क्या जुर्म हुआ है। वो शख्स जिसने आपको थप्पड़े मारा था कहते वाकई तेरे भाइयों तेरे यानी वाकाओं ने कहा था उसने कहा कि मुझसे जुर्म हुआ है मैंने इस लड़के को मारा है मैंने इस गुलाम को मारा है चलो माफ़ी चाहेंगे। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के चेहरे पर मुस्कुराहट आती है कि जैसे दुख क्यों कि जिस वक्त मैंने मारा था मैंने देखा था कि कुछ उनके हल होठ हलने लगे उन्होंने कहा कि अल्लाह मेरे और इसके दरमियान फैसला फरमा दे। ये कहना था कि अल्लाह ताला की अजाब का अजाब नाजिल होता है लेकिन फिर फौरन दुआ करते हैं तो वो बादल छट जाते हैं और अल्लाह ताला की रहमत का नुज़ूल होता है। उस वक्त यकीन हो जाता है कि ये गुलाम मामूली नहीं जिनकी नज़रों में बल्कि अल्लाह का मुकर्रब बंदा है। और बताया कि ऐसे शख्स के हाथों में बेड़ियाँ नहीं चाहिए ऐसे शख्स के पैरों में बेड़ियाँ नहीं बनाई जा सकती। उसके बाद पाँव से जंजीरों को निकाल लिया और बेड़ियों को निकाल लिया और आज़ाद की तरह वो अपने साथ ले गए इंशाल्लाह ताला। उसके बाद मिस्र गए उस सारे वाक़ियात आगे आएंगे बहरहाल बेशुमार इबरत इसके अंदर है। आखिर में दुआ करते हैं अल्लाह हमें यानी इस सूरह यूसुफ को हक़ को समझने और जो कुछ यानी इसके अंदर है अल्लाह तूने जो दर्स और जो हमारे लिए इबरत रखी है उसके मुताबिक हमें अमल करने की तौफीक अता फरमा और हमारी बात में खुश इख़लास अता फरमा। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्ची मोहब्बत हमारे क़ल्ब में पैदा फरमा सहाबा किराम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा जज्बा और सारे इस्तिक़लाल हमारे रूह में पैदा फरमा और हमें कल इख़लास मक़ाल की तौफीक अता फरमा और हमारा क़ातिम बिल ख़ैर फरमा सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ सैयदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिह अजमईन बिरहमतिक या अरहमर रहीमीन वल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।